बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं टेक्निकल पॉइंट लतीफ़ उस्ताद। 5 kV का सिस्टम जो हमने पार्ट 1 में इसके सोलर कैसे लगाएंगे वो तरीका आपको समझाया था। पार्ट 2 में मैं आपको इसके कनेक्शन और लोड का जो हम डालेंगे वो भी आपको आखिर में दिखाएंगे। इसमें मैंने डायग्राम भी दिया हुआ है, आप डायग्राम से भी समझ सकते हैं। इसके जो डिस्पेंसर है वो जो तकरीबन 4 एम्पेयर का करंट लेता है एक डिस्पेंसर। ये दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा एक डिस्पेंसर जो है तकरीबन 4 एम्पेयर के करीब करंट ले रहा है।